5 वोल्ट 2 एम्पियर। दो सौ 25 वोल्ट। डॉक्टर ऑन है, ठीक है। विदाउट लोड 5.4 वोल्ट। लोड देते हैं 2 एम्पियर का इसमें। फाइव वोल्ट 2 एम्पियर। थोड़ा सा ड्रॉपेज हो रही है, वायर ज़्यादा हो जा रही है, इस वजह से थोड़ी सी ड्रॉपेज हो रही है। ये इसकी पीसीबी है, 10 पीस का पैनल होता है, ये 5 वोल्ट 2 एम्पियर का है। एसी पावर फैक्टर है, एसी के लोड वगैरह सब कुछ। 10 वाट आ रहा है, 9.9 वाट, 10 वाट मान के चलो इसे, ठीक है।